नमस्कार, मैं डॉक्टर नीना। आज हम बात करेंगे कफ कोल्ड के बारे में। इसका जो हमारा घरेलू उपचार है उसके बारे में बात करेंगे कि जो हमारे घर में चीज़ें पड़ी हैं उससे हम कैसे इसका समाधान कर सकते हैं, कैसे इसका उपाय कर सकते हैं, कैसे ट्रीटमेंट कर सकते हैं। तो बात करते हैं छोटे बच्चों की, जिन्हें बहुत जल्दी थोड़ा सा मौसम चेंज हुआ या कुछ भी प्रॉब्लम हुई, गीले में रह गए, तो उनको बहुत जल्दी सर्दी जुकाम हो जाता है। तो हमें जल्दी ही बस डॉक्टर के पास गए और एंटीबायोटिक देना शुरू कर देते हैं। तो जहाँ तक हो सके आप शुरुआत में ही इसका इलाज करें तो आप एंटीबायोटिक से बच सकते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक भी हमारे बच्चों के इम्यून सिस्टम को कम करता है। इसलिए हम जहाँ तक हो सके तो हमें शुरुआत में ही इसका इलाज कर लें घर में ही। यदि इससे ठीक हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है। इसके लिए हमें क्या करना है कि जायफल आप ले लें। जायफल सुपारी की तरह देखने में होता है। उसको थोड़ा सा पत्थर पे घिस लें और उसमें 4-5 तुलसी के पत्ते ले लें, छोटा सा टुकड़ा अदरक का और छोटा सा पीस आप प्याज का ले लें। इन सबको पीस लें। पीस करके इसको छान लें। छानने के बाद इसको गरम कर लें। गरम करने के बाद इसमें शहद मिला करके आप 5 साल से छोटे बच्चों को ये 3 बार चटा दें। इससे काफ़ी हद तक आराम मिलता है बच्चों को। बात करते हैं बड़ों की। तो बड़ों के लिए आपने क्या करना है कि मुलैठी ले लें, दालचीनी ले लें, काली मिर्च ले लें, सौंठ ले लें। इन सबको आप या तो यदि साबुत है तो उसका काढ़ा बना लें, नहीं तो बारीक पाउडर बना लें और इसको शहद में मिला करके इसको भी आप 3 बार ले सकते हैं। इससे भी काफ़ी हद तक आराम मिलता है। यदि जिसको शुगर है तो वो अवॉइड करे तो अच्छी बात है। आप गुड़ को भी अच्छे से मैश करके और जो ये आपने पाउडर बनाया हुआ है उसमें मिक्स कर लें। मिक्स करके छोटी छोटी गोलियां बना लें। इसको भी आप चूस सकते हैं। ये तो आप बच्चों को भी, जो 5 साल से ऊपर के बच्चे हैं, 12 साल से 5 साल के बीच में, उनको भी आप दे सकते हो। तो इससे काफ़ी आराम मिलेगा। बात करते हैं हम ड्राई कफ की। जो ये रात में बहुत ज़्यादा इरिटेट करती है और जो हमारे आसपास सो रहे हैं वो भी परेशान होते हैं, क्योंकि जब ये छिड़ती है तो फिर कंट्रोल नहीं होती है। तो इसके लिए आपने क्या करना है कि जब आप सोने लगे हैं, सोने से पहले आप नॉर्मल पानी का स्टीम लो। स्टीम लेने के बाद यदि आपके पास बादाम रोगन पड़ा हुआ है तो वो नाक में डाल लें। यदि बादाम रोगन भी नहीं है तो आप सरसों के तेल को गर्म कर लीजिए। थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो नाक में आप डाल लो और इस गर्म सरसों के तेल को गले में आप लगा करके हल्का सा कोई सॉफ्ट सा कपड़ा लपेट लें। बहुत टाइट नहीं होना चाहिए। इससे भी आपको काफ़ी आराम मिलेगा। इससे भी आपको लगता है कि हाँ, पूरी तरह से आपको आराम नहीं मिला है, तो आप क्या करें कि जैसे मैंने पहले भी बताया था कि टंकर, सुहागा जिसे कहते हैं, और फिटकरी जिसको तवे पे गरम करके हल्का सा पाउडर बना लें और उसको दोनों को मिक्स करके 2-4 चुटकी गर्म पानी में डाल करके उससे गरारे करें। हर खाने के बाद इसका गरारा करने से भी काफ़ी आराम मिलता है। आप चाहें तो अदरक को कद्दूकस कर लें। कद्दूकस करके और उसमें थोड़ा सा आप 3-4 चुटकी काली मिर्च की मिला लें और शहद मिला करके इसको मुंह में रखें। इससे बहुत ज़्यादा आराम मिलता है, आपको बहुत राहत मिलेगी। यदि इन सब से भी आपको आराम नहीं मिलता है तो डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। अपना जो भी वो कहते हैं उससे रिलेटेड आपकी अपने उसका जांच कराना चाहिए, एक्सरे चेस्ट कराना चाहिए। कुछ खून की जांच होती है वो भी कराएं। किसी भी चीज़ को यदि हम स्टार्टिंग में ही उसका समाधान निकाल लें तो वो बड़ी प्रॉब्लम नहीं बनती है। तो इसलिए किसी भी छोटी भी बीमारी को उसको आपने मामूली नहीं समझना चाहिए। उसका शुरू में ही इलाज कर लें तो वो बड़ी प्रॉब्लम नहीं बनती है। तो इसलिए अपने और खाने पीने में आपको क्या करना है कि खट्टी चीज़ें ना खाएं, आप ठंडी चीज़ें नहीं खाएं और गरम दाल रोटी खाएं। और बहुत से जैसे पेशेंट बोलते हैं कि डॉक्टर साहब चावल खा सकते हैं कि नहीं। चावल आप खा सकते हो, फ्रेश खाओ। उसमें आप जब बना रहे हो, उबले चावल जो होते हैं उसमें आप दालचीनी और काली मिर्च और लौंग डाल के बनाएं और दिन में खाएं। कोशिश करें कि रात में ना खाएं। दही का सेवन ना करें, खट्टी चीज़ें ना खाएं और फ्रेश खाना खाएं।
और आपका पेट भी, डाइजेस्टिव सिस्टम भी ठीक होना चाहिए। इसका भी इफ़ेक्ट आपके क्योंकि रिफ्लक्स होता है तो उससे भी रात में आपको इरिटेशन होती है। छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो आप बड़ी प्रॉब्लम से बच सकते हैं। जय हिंद।